हेलो नमस्ते। वेलकम टू द फास्ट एंड फ्लुएंट इंग्लिश। दिस इज प्रभात कुमार। मेरा नाम प्रभात कुमार है। प्रोनाउंसिएशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एनी लैंग्वेज। प्रोनाउंसिएशन किसी भी लैंग्वेज का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मैंने अपने लास्ट वीडियो में एस के साउंड के बारे में बात की थी। आज मैं बात करूंगा एल के साउंड के बारे में। इससे पहले कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक करें और पूरा वीडियो देखने के बाद प्लीज कमेंट भी करें। लेट्स गेट स्टार्टेड। जब हम हिंदी में एल का साउंड बोलते हैं तो एल का साउंड होता है ल। जब हम ल बोलते हैं तो हमारा टंग हमारे ऊपर के दांत के रूट के पास होता है, टच करता है। तो बट इन इंग्लिश दे डू हैव डिफरेंट साउंड्स। इंग्लिश में इनका अलग साउंड होता है। एल का दो साउंड होता है इंग्लिश में। पहला लाइट एल। लाइट एल है, उसका साउंड ल होता है, ल। हम अपना टंग थोड़ा पीछे ले जाते हैं और ये तालू को टच कर रहा होता है, हमारे टंग का टिप, और साउंड ल का निकलता है। सो इट इज कॉल्ड लाइट एल। सो अगर कोई वर्ड एल साउंड से स्टार्ट हो रहा हो या फिर एल किसी भी वर्ड के बीच में हो तो फिर हम लाइट एल का यूज करते हैं उसे बोलने के लिए। फॉर एग्जाम्पल लाइट, एल शुरू में, लाइट, लिस्ट, लैंड, एल बीच में है इसमें। सो फ्लावर, बुलेट, विलेज। सो इट इज द साउंड ऑफ लाइट एल। If L sound is in the mid of a word or a word is starting with an L sound, you just have to use the light L sound. Now the second one is dark L. Dark L sound हम कभी यूज करते हैं जब किसी भी वर्ड के लास्ट में L का साउंड आता है। लाइट L बोलने के लिए आपका टंग जो है वो आपके टॉप टीथ के टॉप पे आएगा, ल ल, तो डार्क एल का साउंड निकलेगा। किसी भी वर्ड के लास्ट में अगर एल का साउंड आता है तो हम डार्क एल का यूज करते हैं। सो इट्स फिल, फिल, फाइल, लिटिल, वावल, बेल, रूरल. So it is the sound of dark L. Now, if any word is ending with a L sound and the next word is starting with a vowel sound, अगर कोई भी वर्ड L साउंड से एंड हो रहा है और उसका जो नेक्स्ट वर्ड है वाउ साउंड से स्टार्ट हो रहा है, हम जब कभी भी सेंटेंस बोलते हैं तो बंच ऑफ वर्ड्स होता है, बहुत सारे वर्ड्स होते हैं उसमें। सो if any word is ending with a L sound and the next word is starting with a vowel sound, अगर vowel sound से start होता है तो L इस word के लास्ट में आ रहा है, so we have to use a dark L, but the next word is starting with a vowel sound, so this dark L will convert into the light L, तो ये light L में convert हो जाएगा। So a little ostrich, तो हम ये L का साउंड पीछे से निकालेंगे, a little ostrich। और अगर नेक्स्ट वर्ड स्टार्टिंग विद वाउल कॉन्सोनेंट साउंड, अगर कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है तो हम डार्क एल का यूज करेंगे। सो a little fox, a little fox, a little ostrich. So it is all about the L sound. Now to practice this L sound, here is a tongue twister. Tongue twister है L के sound के practice के लिए. So you can practice by speaking it loudly. So Lanky Lawrence lost his lass and laughter. Did Lanky Lawrence lose his lass and laughter? If Lanky Lawrence lost his lass and laughter, what's the lass and laughter Lanky Lawrence lost? So you can practice these with a loud reading.
Lanky Lawrence lost his lesson laughter. Did Lanky Lawrence lose his lesson laughter? If Lanky Lawrence lost his lesson laughter, where's the lesson laughter Lanky Lawrence lost? So this is all about the L sound. I will come again with another video. मैं दूसरे वीडियो के साथ फिर आऊंगा. प्लीज जाने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और कमेंट करें कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, और कम से कम प्लीज एक शेयर करें किसी भी फेसबुक ग्रुप में या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में. मैं फिर वीडियो लेकर आऊंगा. तब तक के लिए बाय, टेक केयर.